बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं होम्यो डॉक्टर उज़्मा सैफ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। वीवर्स, क्योंकि होम्यो मेडिसिन में अल्लाह पाक ने शिफा रखी है तो इनको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए और किसी साइड इफ़ेक्ट के बगैर शिफायाबी हासिल करें। इन मेडिसिन को सिम्टम के मुताबिक इस्तेमाल करें तो 100% रिज़ल्ट मिलेंगे इंशाल्लाह। होम्यो मेडिसिन में एलियम सीपा एक ऐसी ज़बरदस्त मेडिसिन जो कि प्याज के अंदर बारीक छिलके से बनती है, बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदे की हामिल है। वीवर्स, आज मैं आपको वो सिम्टम बताऊँगी जिनमें एलियम सीपा आप कामयाबी से इस्तेमाल कर सकेंगे। एलियम सीपा नज़ला ज़ुकाम की मुस्तनद दवा है जिसमें नाक और आंखों से तेज़ाबी पतला पानी बह रहा हो, छींकें कसरत से आती हों, रोशनी नाकाबिले बर्दाश्त हो, आंखों में जलन और हारिश हो, गर्मी से तकलीफ़ बढ़े और सर्दी से आराम आए। अगर किसी पेशेंट में ये अलामात पाई जाएँ तो एलियम सीपा 30 पोटेंसी में 5 ड्राप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल करम से शफायाबी हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। दुआओं में याद रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह निगहबान।